अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपकी ड्रायर मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है तो उसकी आवाज़ को बंद करने का तरीका बताऊंगा। पहले आवाज़ चेक करें। ड्रायर मशीन की जहां मोटर लगी होगी उसके ऊपर एक सील लगी होती है जो पानी नीचे ना आने दे। उस जगह पर हम थोड़ी सी ग्रीस लगाएंगे। अगर इस ग्रीस लगाने के बावजूद ये आवाज़ नहीं बंद होती तो ये इसके ऊपर जो मोटर के ऊपर एक नक्का सा लगा होगा, उसके ऊपर पेच लगे होंगे, उसको हम खोल देंगे। ऊपर इसके वॉशिंग मशीन जो ड्रायर का ऊपर वाला कवर होगा उसको हम खोल देंगे। इसके लाग लगे होते हैं तो यह छाना नीचे से बाहर आ जाएगा। तो ये जो शाफ्ट होगी इधर ग्रीस लगा देंगे। ये इसकी जो सील लगी होती है ये जनाब सील है। सील के अंदर एक बुश लगा होता है तो वो जब खुश्क चलती है तो इसलिए बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। देखने में इस तरह लगता है कि जी मोटर का मसला है, मोटर के बैरिंगों का मसला है। तो इधर आपने इस तरह से इसकी दोबारा इसी तरह इसकी खोल के इसी तरह फिटिंग कर देंगे। तो जनाब इसकी जो है टी राड मौजूद नहीं था हमारे पास तो हमने देसी सा जुगाड़ लगाया। तो अब आवाज़ चेक करें इसकी।